तो हेलो गाइस, देखो आज तो पूरा कंप्लीट हो ही जाएगा अपना। एलोवेंस लग जाएगा तब देखिएगा लुक। फिलहाल अभी टायर उस पर फिट होने के लिए गया है और बैक लाइट भी हम इस बार चेंज कर देंगे क्योंकि थोड़ा और लुक लगेगा। अगले बार जो आगे का लुक मैंने चेंज कर दिया था, मैंने दिखाता हूँ पीछे का कैसा रहता है। और गाइस जैसा भी रहेगा आप लोगों को रिएक्शन दिखाएंगे जब फिट हो जाएगा उसके बाद का, तो वीडियो पे बने रहिएगा। अमेजिंग सा लुक है गाइस इस स्कूटी का भी, तुम प्यारा है। गाइस वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो गाइस मज़ा बहुत आ रहा है चलाने में बाइक को, क्योंकि भाई बाइक पूरी की पूरी एकदम लाउडली होती थी। अब से मज़ा आ रहा है चलाने में। और क्या बताएं, फील तो बहुत अच्छा आ रहा है चलाने में। गाड़ी में कुछ फ्यूल लिया जाए, गाड़ी में फ्यूल लगता है। तो अच्छा ही लग रहा है। ठीक ही होगी। चलते हैं गाइस घर की ओर। बैकलाइट अमेजिंग सा दिखता है इसका, एकदम ओल्ड जैसा लगता है मुझे गाइस। ये जो इसका हाफ आता है ना, वो ये वाला जो यहाँ से ऐसे रहता है, वो इंस्टॉल करने का सोचा था, बट नहीं यार, दीदी वीदी को लेके जाता हूँ मैं फैमिली के घर पर तो दिक्कत होगा, तो इस चीज़ को छोड़ते हैं। इस तरफ से तो दिख रहा है ना हमारा लेवल्स जब चलता होगा रोड में तो। और ये लेवल्स उस दुकान वाले भैया ने ही मुझे सजेस्ट किया कि ये लगाओ, क्योंकि स्टील भी थोड़ा मैच कर रहा है। अब लग रहा है हमारा गाड़ी ओल्ड इज गोल्ड गाइस, ओल्ड लग रहा है।